दिल में तुम हो, धड़कन में तुम हो, मेरी हर राह की मंजिल भी तुम हो। अब और इसके आगे मैं क्या कहूँ, मेरे जीने की वजह तुम हो। Vishal, while he was like the Hit Story 3, we had completed work and it was in post-production, he was already toying with this idea. And Vishal, December the film released, and in March, April, I think we had a story narration of the same. And I was stunned that in such short span of time, he could write a script as brilliant as this. Obviously, this idea had been festering in his mind over the years. When he brought this particular plot in the front during the promotions of Hey Story 3, and he said, you know, this is what I'm thinking. And then he got a script together which was so stunning, and I was absolutely delighted that he was offering me a role in the same. And I grabbed the offer and I took it up. He's 24/7 at work. I don't think he ever rests. And I'm sure he has three more scripts lined up. The thing is that Vishal now has, this is his first script that he's written also. And the fact that as a director, if you can write your work, that becomes even more special for you. You're that much more armored in that sense, and Vishal has that for him now. And he has many ideas which he's generally, you know, spoken to me about, and I'm sure they're not just ideas, they're more than that, but he tells me in just the idea form. So he's constantly working on them while he's not working, while he's not shooting, and so in such a short span we could manage it. Yeah, of course. I met Bhushan ji, and he told me, I think you might fit Vajah Tum Ho, the girl that we're looking for. And that's how I met Vishal, and I think that's how things started. Like, they thought that I could probably pull off Sia's character. Vishal ko main pehle se janta tha, and you know, jab Khamoshia kiya, to Vishal called me and he told me, yaar, main kuch karna chahta hoon and saath mein kaam karna chahte hain. And kuch cheeze plan pehle bhi plan thi but nahi ho pai. And you know, jab Vajah Tum Ho ka, you know, narration unhone diya, mujhe bulaya aur bola ki Gurmeet, ye ek narration le aur bata ki क्या लगता है, और मैं चाहता हूँ कि तू रणबीर बजाज करे. यू नो जब मैं नरेशन ले रहा था और जो हमारी फिल्म है का जो लाइव मर्डर जो कॉन्सेप्ट है, यू नो, वो हर एक सीन में आप, यू नो, कोई भी एक सीन ऐसा नहीं है जहाँ पे आप ड्रैग हो रहे हो. और जब मैं नरेशन ले रहा था तो मुझे मालूम है, मैं एक घंटा मैं विशाल को देखता रहा. यू नो, अब लग रहा था अब कुछ होने वाला है, अब क्या होगा. यू नो, बैक टू बैक वो ट्विस्ट एंड टर्न बहुत सारे थे, और क्लाइमैक्स तक तो यू नो ऐसा नहीं होता. नॉर्मली क्या होता है थ्रिलर में कि लास्ट में एक सीसीटीवी कैमरा लगा रहता और रिवील हो जाता है सब कुछ, वैसा कुछ भी नहीं था. और हर एक चीज़ का एक लॉजिक था जो विशाल ने दिया. वेल, आई एम प्लेइंग लॉयर, एंड उसका कैरेक्टर का नाम रणबीर बजाज है. एंड पहली बार लॉयर प्ले कर रहा हूँ टीवी में, अलग अलग कैरेक्टर अलग अलग किरदार के हैं. बट लॉयर प्ले करना इजी नहीं होता. यू नो, आप ऐसा नहीं है कि आपने लिया और चलो नेक्स्ट डे से या 15 दिन के बाद शूट करने लगते हो. तो मैं थोड़ा रिसर्च करता हूँ, थोड़ा मैं सोचता हूँ, मैं थोड़ा मेथड एक्टर हूँ. यू नो, उस फील में आऊँगा, उस मूड में आऊँगा. यू नो, अगर एग्रेशन है या सीन में वैसे है तो मैं उसकी म्यूज़िक सुनते हुए आऊँगा. रोमांटिक है तो यू नो शाहरुख खान के गाने सुनते हुए आऊँगा. उस मूड में मैं रहने की कोशिश करता हूँ. तो बहुत सारी चीज़ें हुई सेट पे, जहाँ पे हमारा सेट लगा हुआ था वहाँ पे अलग अलग सीन थे, जहाँ पे कोर्ट रूम यू नो बनाया हुआ था अलग अलग, हम वहाँ पे सीन करते थे. और मैं यू नो जब मुझे टाइम मिलता था तो यू नो वो कोर्ट रूम में जाके मैं सीन प्रैक्टिस कर रहा होता था. डेफिनेटली मैं और गुरमीत का जो केमिस्ट्री दिख रही है साथ में, वो ऐसा लगता है जैसे हमने बहुत प्रैक्टिस की है, बहुत इन सिंक है, बट ऐसे कुछ भी नहीं है. बट समहाउ आई थिंक बिकॉज आई नो गुरमीत फ्रॉम बिफोर, सो समवेयर द कम्फर्ट जोन वॉज देयर, इसीलिए वो केमिस्ट्री ज़्यादा. बिकॉज जब कम्फर्ट जोन होता है तो ऑब्वियसली यू गो बियॉन्ड बाउंड्रीज इन टर्म्स ऑफ परफॉर्मेंस, इन टर्म्स ऑफ योर बॉडी लैंग्वेज विथ योर कोस्टार, बिकॉज इट मेक्स इट वेरी इजी इफ यू नो हिम. जैसे स्पेशली ऐसा बहुत कम होता है, बट जब हमारा इंडोर शूट होता था मैं वैन में जाती ही नहीं थी, मैं पूरा टाइम सेट पे बैठी रहती थी. कोई भी एक्टिंग करे मुझे बैठ के सबको देखना है. सो आई थिंक बहुत मैंने बहुत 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 मज़े किए इन टर्म्स ऑफ शूटिंग. और डेफिनेटली जो ये लड़की है सिया इस फिल्म में, शी इज़ प्लेइंग अ लॉयर. मैंने ऐसा रोल कभी नहीं किया है, लाइक व्हाटएवर साउथ फिल्म्स आई हैव डन उसमें ऐसी चुलबुली टुलबुली टाइप्स लड़की ओवर द टॉप, बट ये कैरेक्टर मेरे लिए बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट था इन टर्म्स ऑफ परफॉर्मेंस. सो लाइक दिस गर्ल इज़ वेरी, एज आई सेड बिफोर, शी इज़ वेरी रिजर्वड, नॉट वेरी आउटस्पोकन इन द टर्म्स ऑफ के यू नो बातें कर रही है, बट यू नो दैट वीज इन टर्म्स ऑफ अ थॉट्स शी इज़ वेरी आउटस्पोकन, शी इज़ वेरी स्ट्रॉन्ग,
शी इज़ इंडिपेंडेंट एंड शी हैज़ अर ओन रूल्स, शी हैज़ अर ओन टर्म्स एंड कंडीशंस, और वो वैसे ही रहती है, उसे कोई चेंज नहीं कर सकता है. समवे वो एक जो कैरेक्टर है वो मुझसे पर्सनली भी मैं रिलेट करती हूँ, बिकॉज मैं वैसे ही हूँ इन रियल लाइफ ऑल्सो वेर इट कम्स टू यू नो टेकिंग अ स्ट्रॉन्ग डिसीजन. वो एक चीज़ को मैं डेफिनेटली रिलेट कर पाई हूँ. बट अदरवाइज प्लेइंग अ लॉयर वॉज फन. टू बी ऑनेस्ट, वन ईयर बैक आई वॉज जस्ट टेलिंग विशाल दैट आई रियली वॉन्टेड टू डू लॉ. मैं सोचती थी कि अगर मैं प्रॉपर भी नहीं पढ़ूँ तो एटलीस्ट मैं घर पर मुझे वो धाराएँ पढ़ने ना बहुत अच्छी लगती है, क्योंकि वो सुनने में कितनी एक्साइटिंग लगती है. 302 ए बी ये वो, आई वॉज लाइक आई वॉन्ट टू नो दैट, आई फाइंड इट वेरी वेरी एक्साइटिंग. सो आई वॉन्टेड टू डू दैट एंड सडनली आई गॉट दिस फिल्म, आई वॉज लाइक चलो अभी साड़ी भड़ास इधर ही निकाल लेती हूँ मैं. मोस्ट एक्साइटिंग पार्ट फॉर मी इज दैट आई एम प्लेइंग अ कॉप फॉर द फर्स्ट टाइम इन दिस फिल्म. आई हैव नेवर एवर प्लेड अ कॉप्स कैरेक्टर एंड आई एम सो ग्रेटफुल टू विशाल एंड भूषण दैट देव गिवन मी दिस पार्ट टू प्ले. एंड इट्स सो एक्साइटिंग टू पोर्ट्रे बिकॉज इट्स द कैरेक्टर हैज गॉट सच लवली वन लाइनर्स टू काइंड ऑफ डिलीवर एंड ऑल्सो देर अ फाइन बैलेंस टू बी मेंटेन वेर ही इज काइंड ऑफ दिस क्वाइट अग्रेशन and at the same time there's a sense of humor that he kind of operates with. That oscillating between humorous scenes and then kind of intense dramatic scenes was great. It was great fun for me as an actor. It is really challenging, and then Vishal who brings in his nuances for the actor, so which makes the challenge even greater. So I've had a great time working on this one. Yeah. Mine is title track Wajah Tum Ho. It's an outstanding song. I definitely like all the songs because you know they have all been my favorite, but jaise ek naya gana aa raha hai to definitely title track is amazing and it's a slow poison jo aiste aiste logo ko maar dalega with his romance. So definitely I love the title track. Wajah Tum was a great track, and of course the recreated ones, the one in which Gurmeet and Sana feature, Pal Pal Dil Ke Paas. Yeah, Pal Pal Dil.